Hello बच्चों, let's read the question. The lub and dub heart sound are due to option 1 opening of heart walls, option 2 action of papillary muscles, option 3 closing of heart walls, option 4 activity of pacemakers. क्वेश्चन में बोला है कि लब एंड डब जो हार्ट साउंड्स होते हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं फ्रॉम द ऑप्शन हमें बताना है. सो फॉर दिस क्वेश्चन यहाँ जो की कॉन्सेप्ट लगेगा that is heart sounds. The sounds, or we can say the noises generated by beating of heart and resultant blood flow through it. जब हार्ट बीट करता है उसकी वजह से हार्ट में ब्लड फ्लो होता है. ये दोनों चीज़ें जो साउंड्स प्रोड्यूस करती हैं दे दैट साउंड्स आर कॉल्ड हार्ट साउंड्स. We mainly have two heart sounds. First is sound 1 S1, which is called lub, and sound 2 S2, which is called dub. Now ये प्रोड्यूस कैसे होते हैं, लेट्स सी. एज वी नो हार्ट के 4 चैम्बर्स होते हैं. राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल. एट्रियम और वेंट्रिकल्स के बीच में वॉल्व प्रेजेंट होता है in both right and left side. Right one is called tricuspid valve, and in the left side the valve present is called bicuspid valve. So जब ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आएगा या फिर लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, वेंट्रिकल में ब्लड आने के बाद ये जो वॉल्स हैं वो क्लोज हो जाएंगे, जिनके क्लोज होने से लब साउंड प्रोड्यूस होगा. एंड दीज टू वॉल्स कलेक्टिवली कॉल्ड एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व. सो इनके क्लोजर से प्रोड्यूस होगा लब साउंड. और अगर डब की बात करें सो एज वी नो कि राइट वेंट्रिकल से निकलती है पल्मोनरी आर्टरी जो जाएगी लंग्स को. तो इस आर्टरी में भी एक वॉल्व प्रेजेंट होता है विच इज़ कॉल्ड पल्मोनरी वॉल्व. वैसे ही लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलती है एक आर्टरी विच इज़ कॉल्ड एओर्टा एंड इट गोज़ टू द बॉडी. यहाँ भी एक वॉल्व प्रेजेंट होता है विच इज़ कॉल्ड एओर्टिक वॉल्व. These two walls collectively called semi-lunar valve और इन्हीं के क्लोजर से प्रोड्यूस होगा डब साउंड. नाउ लेट्स सी ऑप्शंस. ऑप्शन 1 ओपनिंग ऑफ हार्ट वॉल्स.
हार्ट वॉल के ओपन होने से कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। ऑप्शन 2, एक्शन ऑफ पैपिलरी मसल्स। पैपिलरी मसल्स के एक्शन से वॉल्स आर kept closed. These muscles helps in keeping the walls closed. यहाँ पे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल की बात हो रही है। ऑप्शन 3, क्लोजिंग ऑफ हार्ट वॉल्स। सो जो 4 वॉल्स हैं इन द हार्ट, उनके क्लोजर से प्रोड्यूस होता है लब एंड डब। सो ऑप्शन 3 यहाँ सही हो जाएगा। ऑप्शन 4, एक्टिविटी ऑफ पेस मेकर्स। सो पेस मेकर की एक्टिविटी से एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, नॉट द साउंड। So option 3 will be the correct answer for this question. That is, the lub and dub heart sound are due to closing of heart valves. I hope you understood it well. Thank you and all the best.